और जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटा हिंसा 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 नफरत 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 असत्य सत्य असत्य सत्य के साथ खड़ा होना, होना चाहिए सत्य से पीछे नहीं हटना चाहिए सत्य से नहीं डरना चाहिए अहिंसा हमारा प्रतीक है अब मुझे पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना संसदेत जुलै रोजी विरोधी राहुल गांधी यांचं पहिलं भाषण झालं यावेळी राहुल गांधी गृहमंत्री अमित शहा आणि पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्यात चांगलीच खडाजंगी झाली होती राहुल गांधी यांनी हिंदूंबाबत एक वादग्रस्त विधान केलं आणि त्यानंतर सभागृहात चांगलाच गदारोळ झाला नमस्कार मी समीक्षा बेंडे दरगड आपण पाहताय सोमवारी राष्ट्रपतींच्या अभिभाषणानंतर विरोधी पक्षनेते म्हणून राहुल गांधी यांचं पहिलं भाषण झालं यावेळी त्यांनी नियम भंग करून भगवान शंकर गुरुनानक यांचे फोटो दाखवत वादग्रस्त टिप्पणी केली आहे काँग्रेससह सर्व विरोधी खासदार सहिष्णू आहेत त्यामुळे ते सर्व हिंदू आहेत पण पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आणि भाजपचे खासदार हे खरे हिंदू नाहीत असं टीकास्त्र सोडताना त्यांनी वादग्रस्त विधान केलं यावरून सभागृहात एकच गदारोळ झाला हिंदुस्थान तीन फाउंडेशनल आयडिया मोदी जी ने अपने भाषण में एक दिन कहा कि हिंदुस्तान ने किसी पर आक्रमण नहीं किया उसका कारण है क्योंकि यह देश अहिंसा का देश है यह देश डर का देश नहीं है तो हमारे सारे के सारे महापुरुषों ने अहिंसा की बात की डर मिटाने की बात की डरो मत, डराओ मत। दरो मत दराव मत और दूसरी तरफ शिव जी कहते हैं दरो मत, दराव मत अभय मुद्रा दिखाते हैं अहिंसा की बात करते हैं त्रिशूल को जमीन में गाड़ देते हैं और जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटा हिं, हिंसा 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 नफरत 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 असत्य सत्य असत्य पिक्चर सुना हिंदू धर्म में साफ लिखा है सत्य के साथ खड़ा होना चाहिए सत्य से पीछे नहीं हटना चाहिए सत्य से नहीं डरना चाहिए अहिंसा हमारा प्रतीक है अबे मुझरा ऐसे कीजिए अभ्युरा राहुल गांधींनी संसदेत भगवान महादेवाचं चित्र दाखवलं त्रिशूळ हे हिंसेचं नसून अहिंसेचं प्रतीक आहे असं राहुल गांधी म्हणाले नाव आय वुड लाईक यू टू अंडरस्टँड दॅटर इज अ रिझन दॅट द त्रिशूल ए वेपन हॅज बीन प्लेस्ड बिहाइंड द लेफ्ट शोल्डर द त्रिशूल इज नॉट ए सिंबल ऑफ व्हायन्स It is a symbol of non violence, and that is why it is placed in a place where Shiva cannot reach it with his right hand. If it was a symbol of violence, it would have been held in his right hand like this. It is a symbol of non violence, that is why it is placed behind his left shoulder. When we fought the BJP, we were not violent. When we defended the truth, there was not an ounce of violence in us. याशिवाय स्वतःला हिंदू म्हणवणारे देशात हिंसा पसरवतात असा जोरदार हल्ला राहुल गांधी यांनी केला त्यांनी यावेळी अभय मुद्राचा देखील उल्लेख केला नाव देर इज द थर्ड आयडिया अँड ए व्हेरी पॉवरफुल आयडिया फ्रॉम द आयडिया ऑफ ट्रूथ करेज अँड नॉन व्हायन्स अँड दॅट आयडिया ऑफकोर्स इट इज अ सिम्बल दॅट मेनी ऑफ यू हेट but that idea is the abhay mudra the symbol of the congress party <laughs> which as you can see is also in this image jai and jai mahadev <laughs> and, and what that rajnath singh Ji is looking very surprised and what that what that abhay mudra shows it is a it is the next step राहुल गांधी यांच्या या विधानानंतर भाजप खासदारांनी चांगलाच गदारोळ केला शिवाय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हे देखील जागेवरून उठले आणि त्यांनी देखील या विधानाच्या विरोधात आक्षेप नोंदवलाय मोदी आपल्या जागेवरून उठले आणि संपूर्ण हिंदू समाजाला हिंसक ठरवणं बेजबाबदार होण्याचं लक्षण असल्याचं त्यांनी म्हटलं तसंच हे विधान गंभी गंभीर आहे असंही मोदी म्हणाले विषय पूरे हिंदू समाज को कोणा गंभीर विषय नहीं नरेंद्र मोदी जी पूरा हिंदू समाज नहीं है यावेळी राहुल गांधी चांगलेच आक्रमक झाले होते त्यांनी विविध मुद्द्यांवरून भाजपला चांगलच घेरलं होतं अयोध्येत भाजपचा झालेला पराभव यावरून त्यांनी जोरदार टोले लगावले मैंने उनसे पूछा की आपको कब पता लगा की आप अयोध्या में जीत रहे हो और आपने कहा पहले दिन से मुझे पता था सही बात और मैंने कहा ये क्या हुआ उन्होंने कहा राहुल जी अयोध्या में एयरपोर्ट बना अयोध्या की जनता से जमीन छीनी गई और आज तक उन्हें मुआवजा नहीं मिला है और ये कारण था कारण था कि अयोध्या की जनता में उनके दिल में नरेंद्र मोदी जी ने भय डाल दिया उनकी जमीन ले ली उनके घर गिरा दिए और फिर अयोध्या के गरीब लोगों को किसानों को मजदूरों को मंदिर के इनोग्रेशन तक नहीं जाने दिया, मंदिर के इनोग्रेशन छोड़ो उसके बाहर भी नहीं जाने दिया, आगे। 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 और इसीलिए अयोध्या की जनता ने सही मैसेज भेजा अच्छा इन्होंने मुझे एक और बात बोली तीन बार इन्होंने कहा कि तीन बार नरेंद्र मोदी ने टेस्ट किया दो बार दो बार क्या मैं अयोध्या से लड़ जाऊं और सर्वेयर्स ने कहा अयोध्या में मत लड़ जाना अयोध्या में मत लड़ जाना अयोध्या की जनता हरा देगी प्रधानमंत्री राहुल गांधींनी खासदार अवधेश प्रसाद यांना संसदेत आपल्या शेजारी बसवलं त्यांच्याशी शे हस्तांदोलनही केलं याला केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहानी आक्षेप घेतला संसद हस्ता ही हस्तालोंदन करण्याची जागा नाही संसदेच कामकाज नियमानुसारच व्हायला हवं अशी मागणी अमित शहानी यावेळी केली इसके कुछ सदस्यों को क्या मुक्ति दे दी गई है आपके गाइडेंस के बाद भी बार बार तस्वीर बताना पूरे बीजेपी को हिंसा कर रही है ऐसे कहना खड़े होकर एक दूसरे के बीच में धून करना सारे नियम इनके इनको लागू नहीं होते हैं नियम मालूम नहीं है तो टीषण साहब सदन इस तरह से नहीं चल सकता है ये सदन मेरा आपसे आग्रह है कि ये सदन ऑर्डर में रहना चाहिए नियमों के अनुसार रहना चाहिए हम सभी सदस्यों का आपसे विनंती है ठीक सर एक मिनट प्लीज शिवाय अग्निवीरांना शहीदांचा दर्जा का देत नाहीत हा मुद्दा देखील राहुल गांधी यांनी उपस्थित केला यावर संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग यांनी उत्तर दिलं राहुल गांधी खोट बोलतायत असं ते म्हणाले छोटे से घर में छोटे से घर में अग्निवीर शहीद हुआ लैंडमाइन ब्लास्ट में शहीद हुआ मैं उसे शहीद कह रहा हूं मगर हिंदुस्तान की सरकार उसे शहीद नहीं कहती नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी उसे शहीद नहीं कहते हैं नरेंद्र मोदी उसे अग्निवीर कहते हैं उस घर को पेंशन नहीं मिलेगी उस घर को कंपेंसेशन नहीं मिलेगी शहीद का दर्जा नहीं मिलेगा और बेचारे बैठे हुए थे तीन बहनें थी एक साथ बैठी हुई थी रो रही थी आम जवान को पेंशन मिलेगी जरूर दुख होगा मगर हिंदुस्तान की सरकार आम जवान की मदद करेगी मगर अग्निवीर को जवान नहीं कहा जा सकता अग्निवीर यूज एंड थ्रो मजदूर एक जवान और दूसरे जवान के बीच में फूट डालते हो कि एक को पेंशन मिलेगी एक को शहीद का दर्जा मिलेगा दूसरे को नहीं मिलेगा दूगे। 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 और फिर अपने आप को देशभक्त कहते हो ये कैसे देशभक्त हैं अध्यक्ष महोदय दे मैं नेता प्रतिपक्ष से अनुरोध करना चाहूंगा गलत बयानी करके सदन को गुमराह करने की कोशिश गलत गलत नहीं गलत नहीं है है सर सर लेना चाहता हूँ अथवा सेवाओं की सुरक्षा के दौरान यदि हमारा कोई अग्निवीर का जवान शहीद होता है तो उसके एक करोड़ रुपए की धनराज सहायता के रूप में उसके परिवार को मुहैया कराई जाती है इस प्रकार की गलत बयानी से सबको गुमराह करने की कोशिश नहीं की जानी चाहिए संसद महोदय तसं त्यावेळी राहुल गांधी यांनी लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला आरोप केलाय भेटले आणि माझ्याशी हस्तांदोलन केलं तेव्हा ते सरळ उभे होते पण पंतप्रधान नरेंद्र मोदींना भेटले तेव्हा त्यांनी वागून हात मिळवला राहुल गांधींनी हे वक्तव्य करताच त्यांच्या विरोधात पुन्हा एकदा गदारोळ झाला यू से You don't allow us to speak, you allow us to speak, you allow them to speak, you don't allow us to speak. All these things define Indian democracy. Speaker, sir, so there are actually two people sitting in that chair. There is the Speaker of the Lok Sabha, the Speaker of the Indian Union, and there is Mr. Om Birla. When Modi ji went and shook your hand, and I went and shook your hand, राहुल गांधींच्या या विधानावर अध्यक्ष ओम बिर्ला यांनी देखील तसंच प्रत्युत्तरही दिलं माझी संस्कृती मला जे आपल्यापेक्षा मोठे आहे त्यांना वाकून नमस्कार केला पाहिजे असं सांगते असं ओम बिर्ला स्पष्टपणे म्हणाले मान्य प्लीज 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 नो नो प्रतिपक्ष के मान्य नेता माननीय प्रधानमंत्री सदन के नेता हैं और मुझे मेरी संस्कृति संस्कार ये कहते हैं व्यक्तिगत जीवन में भी सार्वजनिक जीवन में भी और इस आसन पर भी जो हमसे बड़े हैं उनको झुककर नमस्कार करो मुझे यही सिखाया है और बराबर वालों से बराबर का व्यवहार करो यही मुझे सिखाया है और इसीलिए हाँ मैं इस बात को आसन से कह रहा हूं कि मेरी संस्कृति और संस्कार यही है कि बड़ों का झुककर और आवश्यक हो तो पेड़ छूकर सम्मान करो और बराबर जो उम्र से छोटे हैं उनसे बराबर का व्यवहार स्पीकर सर ये हमारी संस्कृति संस्कार है और मैं इस संस्कृति संस्कार की पालन करता स्पीकर श्की, सर एक राहुल गांधी यांचं घणाघाती भाषण आणि सत्ताधाऱ्यांकडून तसंच आणि चोख मिळणार प्रत्युत्तर हे सर्व पाहता सोमवारचा अधिवेशनाचा दिवस हा वादळी ठरल्याचं पाहायला मिळालं हा व्हिडिओ तुम्हाला आवडला असेल तर लाईक शेअर जरूर करा तुमच्या प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स मधून जरूर कळवा आणि आमच्या चॅनलला सबस्क्राईब करा